रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नो योरसेल्फ एक नेक्स्ट लेक्चर उस पे। आज अगेन आई हैव ब्रॉट 4 क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन ये है कि जब मॉस्किटो हमें बाइट करता है ना, हमें स्टिंग करता है, तो हमें इरिटेशन फील होती है, इचिंग फील होती है। इसकी रीज़न क्या है? देखें, असल में जब मच्छर हमें डंग मारता है, स्टिंग करता है, उसका सलाइवा बॉडी में हमारी जाता है। उसके सलाइवे में एंजाइम्स और प्रोटीन्स होते हैं। ये एंजाइम्स और प्रोटीन एलर्जिक रिएक्शन पैदा करते हैं। इससे इंसान की स्किन फिर रेड हो जाती है और इचिंग फील होती है। असल में जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है वो इस बैरूनी दुश्मन को पहचान कर रिस्पॉन्ड कर रहा होता है और एक कंपाउंड रिलीज करता है, उसका नाम है हिस्टामिन। ये चीज़ जब होगी तो फिर स्वेलिंग पैदा हो जाती है। तो ये होता है कि मच्छर काटने पर हमें इरिटेशन, इचिंग फील क्यों होती है। दूसरी है कि हमारी आंख, सारा दिन हम आंख को ब्लिंक करते हैं ना, तो आंख को ब्लिंक क्यों करते हैं? अगर ये आंख ब्लिंक ना करे तो क्या होगा? देखिए, ये सारा अनइंटेंशनल है। अल्लाह ताला ने कुदरत की तरफ से ये चीज़ रख दी है। इससे आंख की सतह मॉइस्ट हो जाती है और मॉइस्ट रहती है। हर ब्लिंक से आंख की सतह पर जो टीयर्स हैं वो इवनली स्प्रेड हो जाते हैं, जिससे आंख लुब्रिकेटेड हो जाती है और हर तरह की डेबरी क्लियर हो जाती है। अगर ऐसा ना हो तो यकीन करें हमारी आंखें खुश्क हो जाएंगी, सख्त तकलीफ होगी, आंखें खराब होने का खदशा होगा और इंसान को हर वक्त इतनी टेंशन फील होगी कि इंसान कहेगा कि ये मैं कहाँ पे फंस गया हूँ। तो अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत है ये जो ब्लिंकिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि डकार क्या है, यानी बेल्चिंग। वो जो अक्सर लोगों को आपने देखा होगा खाना खाने के बाद बहुत सा डकार, बहुत बड़ा डकार मारते हैं। असल में ये वो हवा होती है जो स्टमक तक नहीं पहुंचती, बल्कि एसोफेगस में ही होती है और जोरदार आवाज से बाहर आती है। अच्छा, गैस की बीमारी भी डकार का बायस बनती है। तो ये उसका तरीका समय होता ही है कि जब हम तेज से खाते हैं ना, तो हम खाने के साथ साथ हवा भी स्टमक में लेके जा रहे होते हैं, अंदर लेके जा रहे होते हैं। ये हवा एसोफेगस में इकट्ठी हो जाती है। जब ज्यादा इकट्ठी हो जाती है तो फिर जोरदार आवाज के साथ ये बाहर आती है। इसको डकार कहते हैं। गोया एयर प्रेशर कम्स आउट ऑफ इट विद पावरफुल साउंड। ये बेल्चिंग है। ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आज क्या है, वो ये कि आंखें हमारी फड़कती क्यों है? मैं बात करते हमारी आँख बहुत ज़्यादा फड़कने लग जाती है। असल में ये आँख के जो मसल्स हैं ना, ये कंट्रैक्ट होते हैं। जो ये कंट्रैक्ट होंगे तो आँख फड़केगी। इस कंट्रैक्शन की रीज़न्स देखना होता है, तो रीज़न कई है। स्ट्रेस भी इसकी रीज़न है। आप बहुत ज़्यादा थक गए हैं, बोर हो गए, फटीग पड़ गई है, वो भी रीज़न है। लैक ऑफ स्लीप इसकी रीज़न है। आप पढ़े जा रहे हैं, मुसलसल रीडिंग विदाउट ब्रेक आप कर रहे हैं, ये भी इसकी रीज़न है। बहुत ज़्यादा आप स्क्रीन देखे जा रहे हैं, कई घंटों से आप स्क्रीन देख रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं वगैरह, या आप बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पी रहे हैं, उससे भी होता है। अच्छा, आपकी आँख की जो प्रॉपर लुब्रिकेशन ना हो अगर, तो क्योंकि आँखें जैसे ब्लिंक ना करें, तो भी आँख फड़कने फड़कने लग जाती है। तो हाँ, ड्राई वेदर भी इसकी रीज़न है और कुछ मेडिसिन्स भी बाज़ औक़ात इसकी रीज़न हो सकती हैं। ग़िज़ा की जो इम्बैलेंस है, जो हम अक्सर मुतवाज़िन ग़िज़ा नहीं खाते, हम बैलेंस डाइट नहीं खाते, वो भी इसकी रीज़न हो जाती है। और आई मेकअप जो है, जो ख़वातीन अक्सर करती हैं, वो भी इसकी रीज़न हो सकती है। तो ये बहुत सारे रीज़न्स हैं, जिसकी वजह से आँखें मसल जब कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। देखिए, इसका हल असल में ये होता है कि आप जब सुबह उठते हैं ना, तो सुबह उठ के अपने नॉर्मल पानी, जो ना गर्म हो, ना ठंडा हो, तो उसको आप अपनी आँखों पर कई दफ़ा छिड़का करें। तो उससे आपकी आँखों की जो मसल्स है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएँगी। ये जो कंटैक्ट होते हैं, ये फिर ऐसा नहीं होगा। तो आज के 4 क्वेश्चन थे। उम्मीद है आपको अच्छे लगे होंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।